एक गांव में अचानक एक बड़ा कुत्ता आ गया और सारे लोग डर गए। तभी एक सॉफ्टवेयर कर्मचारी ने हिम्मत दिखाकर उस कुत्ते को रस्सी से पकड़ लिया। इसके बाद वह रोज दोपहर में कुत्ते को गांव में घुमाने लगा। कुछ ही दिनों में दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन कुत्ता पॉटी करने गया और सॉफ्टवेयर कर्मचारी ने देखा कि पॉटी तो सोने की है, लेकिन आखिर में वह बड़ा कुत्ता अभी भी रो रहा है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।